चलता मुझे की फितरती है जो आपको दिखाना चाहता हूँ। पानी और ये तो बैलून है और ये बच्चे है होली का गुलाल। थैंक यू मैम। मैं आपको पहला नया टॉयल दिखाता हूँ जिसका नाम है एवेंजर्स फिगर पवेल। इसको खोलते हैं। निकाल के तुमको यहाँ पर भी रुकना। पहले तो मैं स्पाइडरमैन निकालूंगा। स्पाइडरमैन कैसे बनेगा? और ये है आयरन मैन। इसका नाम है हल्क। और ये है थेनोस। अब से फिंगर पेन की दिखाता हूँ। और ये स्पाइडरमैन है। ये कुछ आयरन का ये चलो ऐसे ही वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर ले बहुत ज्यादा।